गाइस, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग, न्यू रेसिपी और डेली रूटीन। रमज़ान तो ख़त्म हो गया अल्हम्दुलिल्लाह से, और क्या बोलते सो अब फिर से डेली रूटीन हो गई। और आज का आप सबको जुम्मा मुबारक। रमज़ान का बाद में पहला जुम्मा है, आप सबको मुबारक। और मैं बना रही हूँ स्पेशल फ्राइडे स्पेशल मंदी बना रही हूँ, चिकन मंदी बना रही हूँ। ट्राई कर रही हूँ मैं कैसी बनती है, चले मेरे स्टाइल में। और ये देखना, मैं जो आप मैंने खड़े मसाले देखे थे, धनिया ज़ीरा वगैरह सब, मैंने उसका एक मंदी का अच्छा खुशबूदार के लिए, स्पाइसी के लिए मैंने ना पाउडर बनाई हूँ। माशाल्लाह हल्का सा रोज़ भी करी हूँ उसको। माशाल्लाह बहुत अच्छा बना था और बहुत अच्छी खुशबू आ रही थी उसकी। और ये देखना, पूरी अक्खी एक मुर्गी है, तो मैं इसमें बीच में कट लगा दी हूँ और कट करके उसकी चमड़ी वगैरह सब निकाल के अच्छे से धो के इसको एक साइड में रखी हूँ। अभी इसको मैं हल्का सा मतलब बॉईल करूँगी। और बॉईल में मैं प्याज है, लहसुन है, और वो जो मैंने मंदी का मसाला बनाई थी वो है, और चिकन मसाला है, वो सब मिला के मैंने इसको हल्के से बॉईल कर ली हूँ, क्योंकि इसमें जो मसाला है मैं वो लगा के फ्राई करूँ। बॉईल हो गए बाद में फिर मैं इसको साइड में रख के, मैं बोले चल बॉईल हुए तक फिर मैं ये चावल भिगो के रख दी थी। इसको देख सकते हैं आप, अच्छे से 3-4 पानी से इसको फाइनल धो के रख ली, क्योंकि फिर आइन टाइम पे अभी फिर वक्त आयस हो रही है और यहाँ पर टाइम हो रहा है 10 बज रहे, क्योंकि मैं बोली चल फटाफट बना लेती हूँ। फ्राइडे का दिन है, आयत भी सो रही है, तो मैं ये बना लेती हूँ। ये देखना, चिकन बॉईल होने आ गई थी, निकाल दी थी मैंने चिकन को। और जो मसाले हैं, लाल मिर्ची पाउडर, हल्दी पाउडर, अदरक लहसुन, और आपकी मर्ज़ी, अदरक लहसुन डाले तो डाले, नहीं तो नहीं। गरम मसाला पाउडर तो नहीं डाली इसमें। और जो मैंने बनाई थी पाउडर, जो उसका मंदी का, वही वाला मसाला मैं इसमें लगाऊंगी। लगा के इसको थोड़ी देर के लिए रख देती हूँ। रख कर फिर इसको मैं एक पैन ले लेती हूँ, कढ़ाई वगैरह जो भी है, और मैं यहाँ पर तेल भी ली हूँ और एक एक करके मैं इधर सारे फ्राई करूँगी। और ये टाइम पे ये 2 फ्राई हो गए थे, उसके बाद में फाइनल आयत उठ ही गई थी। लास्ट के 2 पीस थे तो उठ गई थी। ये देखना माशाल्लाह, मैंने ऐसा ही करके फ्राई करी। और मतलब ये देखना, इतना ही चाहिए था, और बाकी का मैं उसमें बाद में कर दूँगी, क्योंकि आयत आ गई थी अभी मेरे पास में। और अच्छा अल्हम्दुलिल्लाह बाकी सब काम हो गया था। और यहाँ कुछ ड्राई फ्रूट्स है, किशमिश भी जाता है इसके अंदर, बादाम भी है, काजू भी है। मेरे पास इतना ही था, तो मैं इसको अच्छे से हल्का सा रोस्ट कर लूँगी। और यहाँ पर मैंने थोड़ा सा घी ली, उसके अंदर रोस्ट कर रही हूँ। और ये रोस्ट करे बाद में इसको निकाले बाद में हल्का सा फ्राई हुए बाद में इसमें ही मैं ना प्याज मीडियम साइज़ की एक ली हूँ, और उसमें डाल के मैं उसको भी गोल्डन ब्राउन करके निकाल दूंगी, कि लास्ट में मुझे गार्निशिंग के लिए चाहिए थी बस, इसलिए मैंने थोड़ा सा ही प्याज ली और आधा प्याज जो है रखी हूँ साइड में। एक मीडियम साइज़ की ली थी और आधा रख दी थी। और ये देखना, और कुछ गरम मसाले थे कि मैं बता नहीं सकी क्योंकि आयत है। इसमें मैं डाली थी तेज़पत्ता, एक बड़ी इलायची, 2 छोटी इलायची, लौंग नहीं डाली थी इसके अंदर, और क्या काली मिर्च डाली थी। और इसमें सौटे करके फिर ये प्याज डाल दी थी मैंने। प्याज को अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो गए बाद में ये देखना, थोड़ा सा मिर्ची हल्दी पाउडर भी डाली हूँ मैं, कि थोड़ा स्पाइसी के लिए। और ये जो बचा था मंदी मसाला जो मैंने बनाई थी, वो मैंने इसके अंदर पूरा डाल दी हूँ। और जो मतलब चिकन को जो मसाला लगाई थी ना मैंने, वो वाला भी इसमें ही डाल दी हूँ, क्योंकि इसमें मतलब टेस्ट आएगा चिकन का, जो पानी उसका छूटा है। और जो मैंने फ्राई करी थी तेल, वो भी इसमें ही डाल के मैंने कर दी हूँ, क्योंकि उसमें टेस्ट आएगा। और नमक कम लग रहा तो मैं नमक डाली हूँ। नमक आप चेक करके भी डाल सकते हैं। और मेरे को नमक का इतना इसमें अंदाज़ा नहीं है, तो मैं चेक करके बार बार डाल रही थी। और ये देखना, उबाल आ गई थी पानी में, जो चिकन का बॉयल पानी था वो वाले मैंने इसमें डाली थी। और इसमें बॉयल पानी आ गया था, तो फिर मैंने यहाँ पर चावल डाल दी, जो भिगो के रखी थी वो चावल डाल के उसको अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। बाकी इसमें धनिया वनिया कुछ भी नहीं जाता है, मतलब कोतमीर वगैरह धनिया भी बोलते हैं ना। और ये देखना माशाल्लाह, कलर भी चावलों का कितना अच्छा लग रहा है माशाल्लाह से। और ये बन रही भी है टेस्टी। और चिकन की जो मंदी है, मैं फ़र्स्ट टाइम ट्राई कर रही हूँ, कैसी बनी है अब एंड में ही मैं बता सकती हूँ। बाकी खुशबू तो बहुत अच्छी आ रही है। प्लीज़ आप जब भी मंदी बनाएंगे, तो मैं बोल रही कि ये मसाला घर में बना के आप ट्राई करो, तो आपको भी जब भी बनाएंगे तो ये मसाला ख़ास तौर पे बनाना। आपकी मंदी बहुत एक नंबर, अगर बाज़ार में भी मिलेगी तो मत लो आप, बस मैं बोलूँगी ये बनाओ आप घर में मसाला, और बहुत अच्छी बनेंगी, क्योंकि मुझे आइडिया हो गया है, मैंने भी देखी थी तो फिर मैंने भी ट्राई करी थी। और ये जो चिकन है
मैंने थोड़ा माइक्रोवेव में भी गर्म कर ली थी उसको अच्छे से थोड़ा, और यहाँ पर एक एक करके मैंने चारों तरफ इसको लगा दूँगी। और ये देखना माशाल्लाह मंदी और सक्सेसफुल तो हो गई। अभी टेस्ट में देखने का है कि टेस्ट कैसा होएगा इसके अंदर। और नमक वगैरह तो चकी हूँ मैं वाली, फाइनल उसमें देखूँगी। और जो बच गया था उसको ऑयल तो मैं उसमें ही डाली, तो उसमें थोड़ा और शाइनिंग आ गई है। और जो मैंने प्याज जो गोल्डन ब्राउन करी हूँ वो भी डाल रही हूँ इसके ऊपर, और जो ड्राई फ्रूट्स थे वो भी उसके ऊपर मैं डाल रही हूँ, क्योंकि उसका लुक बहुत अच्छा आता है और बहुत अच्छा भी लगता है खाने में भी। मुझे तो नहीं पसंद है मगर मैं डाली क्योंकि इन लोग को पसंद है। माशाल्लाह माशाल्लाह, ये देखना कैसी बनी है मंदी। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, एक नंबर। दिखने में तो इतनी अच्छी लग रही है, टेस्टी। और यहाँ पर मैं इसको वापसी से थोड़ा दम पे रख दी थी, कोयला नहीं था। आपके पास कोयला है तो आप दुगनी दो उसकी, और बहुत अच्छा लगेगा। और ये टमाटर, हरी मिर्ची और थोड़ी सी प्याज मैंने डाल के इसको करके चटनी बनाई थी। ये चटनी मैंने बाहर भी इन लोग के पास टेस्ट करी थी, सेम टू सेम वही चटनी। और ये देखना फाइनल लुक और फाइनल हो गया था। और माशाल्लाह मैंने टेबल लगा दी थी। अली के डैडी भी घर पे थे क्योंकि अभी जाने का टाइम था उनका, तो मैं इसलिए उनके लिए ख़ास तौर पे जुम्मा फ्राइडे स्पेशल उनके लिए ख़ास तौर पे मंदी बनाई और उनको सरप्राइज़ दी मैंने मंदी बना के। ये देखना माशाल्लाह कितना प्यारा लग रहा है। और यहाँ कुछ सलाद बनाई थी मैंने, आप देख रहे कैरेट है, गाजर है, कुकुम्बर भी है, खीरा, और ये चटनी भी है। एक नंबर बना। तो मैंने टेस्ट करी थी, अली के डैडी ने भी टेस्ट करे थे और उनको बहुत अच्छा लगा था। बहुत ज़्यादा टेस्टी लगी थी मंदी। बोले बाहर का ही उससे भी थोड़ा बेटर लग रही, मतलब थोड़ी नहीं, अच्छे खासा, मतलब लुक वैसी, मतलब खाने में बहुत टेस्टी आ रही थी। ये देखना आप माशाल्लाह से अल्हम्दुलिल्लाह पार तो हो गई मंदी बना के मैंने। बस अभी एक मटन की बनाती थी, मगर मटन की मैंने कभी शूट नहीं करी। इंशाल्लाह जब कभी भी बनाऊंगी मटन की तो मैं शूट करके वीडियो इस पे डालूंगी। वो भी बहुत इजी है और मंदी बनाना तो बहुत इजी है, मगर हम जैसे छोटे बच्चे हैं उनके लिए थोड़ा मुश्किल है। देखिए अब आयत बीच उसमें उड़ गई थी तो एक हाथ से करना पड़ा है। और ये देखना जुम्मा हो गए तो नमाज पढ़ लिए थे, अली के डैडी भी चले गए थे और आयत भी नहा धो के रेडी हो गई थी। ये देखना माशाल्लाह न्यू ड्रेस पहनी है आयत, पिंक कलर का, और वही शूज़ पहनी है। उसको बहुत इजी लग रहा है पहनने में, उतारने में। आपको तो पता है बाहर निकलेगी तो बिल्ली के पास तो जाएगी वो ऑफ कोर्स, और बिल्ली तो पता नहीं क्या है, बिल्ली से तो इतना, ये देखना उसको जाने ही नहीं दे रही रास्ता। और फिर मैं स्लो करके हम लोग आगे, बिल्ली गई तो उसके पीछे पीछे ये भी भागने लगी। और देखो बिल्ली गायब हो गई। तो फिर हम यहाँ पर आ गए। हम यहाँ आए तो यहाँ पता चला, पहले भी आती थी मुझे ये टमाटे का झाड़ नहीं दिखाता। और ये देखिए माशाल्लाह टमाटर, बेबी टमाटर भी लगे थे, और टमाटर भी कच्चे भी थे, इसमें कुछ पके हुए भी थे। माशाल्लाह इतने सारे टमाटर थे इधर, आप देख सकते कितने छोटे ही झाड़ है, इतने सारे टमाटर लगे हुए, कच्चे भी है इसमें, कुछ पके हुए भी है। माशाल्लाह मुझे ऐसे ना बहुत अच्छे लगते हैं, फ्रूट का क्या, वेजिटेबल्स क्या। और ये मेरे को फार्म हाउस बहुत प्यारा लगता है मेरे को। और ये देखना टमाटर इसका फेवरेट है आयत का टमाटो, वो बहुत ज़्यादा खाती है टमाटर, खा खा के फेंकती है। ये देखना पूरा अंदर का खाएगी और बाकी का छिलका फेंक देगी। और वो टमाटर कैश करने जा रही है, नहीं है तो फिर मेरे को रो रो के गोद में लेके, और फाइनल आप भी देखना टमाटर फाइनल आयत ने तोड़ी दी, छोटा वाला टमाटो। ये देखना माशाल्लाह माशाल्लाह तोड़ी है, फर्स्ट टाइम ये भी तोड़ी है और टच भी करी है। फ्लावर वगैरह को तो टच करती थी, और ये देखना फ्लावर तोड़ी नहीं है, टमाटो उसका फेवरेट है। और ये और भी करने वाली थी, नहीं देखना आप टमाटर लेके सीधा घर पे जा रहे हैं। ये रुकेगी नहीं, अभी वॉश करके उसको खाने का है टमाटर, उससे पहले इसने खाई नहीं है। उसको एक चीज़ बहुत अच्छी है आयत में, हर चीज़ हर टाइम पे अलग अलग कुछ करती है। टमाटो वॉश करके इसको खाना है, पता है। और फिर शाम हो गई थी, हम ये देखना पार्क में आ गए। माशाल्लाह यहाँ पर लाइटिंग कितनी प्यारी लगी हुई है, ये देखना पूरा लोग ने लुक चेंज कर दिया लाइटिंग से, बहुत प्यारा लग रहा है, एकदम कॉर्निश जैसा लग रहा है माशाल्लाह। प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए, और ऐसी अच्छी न्यू रेसिपी न्यू वीडियो के साथ में हम मिलेंगे। हम पार्क से वापस आते हुए फिर सुपर मार्केट गए थे, अली और आयत के लिए जूस वगैरह लेकर आए हम, मैं और आयत दोनों भी। और ये मतलब कोई नहीं था, थोड़ा खेली और रिटर्न में फिर हम लोग घर पे आ गए थे। ये देखना माशाल्लाह उसको बहुत मज़ा आ रहा है। और ये अकेली रहेगी तो बिल्कुल नहीं खेलेगी, और कोई है तो ही खेलेगी, नहीं तो ये रिटर्न फटाफट घर पे आ जाएगी, चलो अपन भी जाएंगे, कम कम गोइंग बोल के। ये देखना, और इन दोनों के लिए आइसक्रीम भी ली थी मैं, चिप्स भी ली थी।
और फिर आ गए थे। अली को पसंद नहीं आई थी आइसक्रीम, वो आइसक्रीम नहीं दूसरा कुछ चाहिए था उसको, जूस चाहिए था और मैंने जूस नहीं ली। और ये देखना रात का मौसम कितना प्यारा लग रहा है, एकदम कॉर्निश जैसा, बीच जैसा लग रहा है ये। और यहाँ पर रेत जो है वो रेत भी लोग ने चेंज कर दी है माशाल्लाह, पुरानी वाली निकाल के न्यू वाली लगाए लोग ने। और घर पर आ गए हम। चलिए हम मिलेंगे, उम्मीद करती हूँ छोटी सी वीडियो मंदी वाली आपको पसंद आएगी, आज का व्लॉग हमारा। चलिए मिलेंगे इंशाल्लाह हम दूसरी वीडियो में। और ये देखना किनारा वो पूरा चेक कर रहा है, उसके लिए कुछ लाई, उसको जो ये छोटा लॉलीपॉप था तो वो खुद लेके मुंह में डाल लिया है। चलिए मिलते हैं इंशाल्लाह।